बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खांसी बजाते खुद कोई मर्ज नहीं, बल्कि ये दूसरे अमराज की अलामत हो सकती है। खांसी अगर मुस्तकिल रहे तो दूसरे अमराज पैदा होने लगते हैं। खांसी दो तरह की होती है, एक खुशक खांसी और दूसरी बलगम। खांसी अगर पुरानी हो जाए तो अमूमन बलगम हो जाती है। आमतौर से ज़ुकाम को खांसी की अहम वजह समझा जाता है। खांसी की शिद्दत की सूरत में गर्म एशिया के इस्तेमाल से खांसी में कमी आती है। बज़ाहिर खांसी एक आम सा मर्ज़ है, लेकिन मर्ज़ कोई भी हो, जब शिद्दत इख्तियार करता है तो तकलीफ़ का सबब बनता है। इसलिए इस तकलीफ़ से निजात के लिए कारआमद और आज़मूदा टोटके हैं, जिनके बाकायदा इस्तेमाल से खांसी में पहले कमी और फिर खांसी ख़त्म हो जाएगी। तरीका इलाज: काला शहतूत 1 किलो लेकर ब्लेंड कर लें और फिर इसमें 1 कप चीनी 4 गिलास पानी शामिल करके पकने के लिए रख दें। जब पककर गाढ़ा हो जाए और इसमें लेस आने लगे तो खांसी की दवा तैयार है। ठंडा करके बोतल भर कर रख लें। बड़ों के लिए 1 गिलास पानी में 3 चम्मच मिलाकर पिलाएं और बच्चों को 1 गिलास पानी में 1 चम्मच मिलाकर पिला दें। खांसी ठीक हो जाएगी। दूध में काला जीरा डालना, पकाकर छानकर पी लें। खांसी दूर हो जाएगी और कोशिश करें शाम 4 बजे से पहले इसे पिएं। साथ ही ठंडी एशिया से परहेज़ करें। केले का छिलका और बड़ी इलायची तवे पर जलाकर पीस लें, फिर इसमें शहद मिलाकर थोड़ा सा चाटते रहें। इस टोटके से पुरानी खांसी जो ना जाती हो वह भी चली जाएगी। 1 चम्मच लौंग और 2 चम्मच अनार के छिलके पीसकर इस पाउडर का 1/4 चम्मच लेकर आधी चमची शहद मिलाकर रोज़ाना 3 बार चाटने से खांसी ठीक हो जाती है। तुलसी के पत्तों का रस और अदरक का रस मिलाकर आधा चम्मच और आधा चम्मच शहद अच्छी तरह मिलाकर सुबह शाम लें, फ़ायदा होगा। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी काला नमक मिलाकर चाटने से खांसी में फौरी आराम मिलता है। छोटे बच्चे को खांसी हो तो छोटी इलायची के दाने पीसकर शहद में मिलाकर चटा दें। 2 कप पानी में गुड़ की 1 छोटी डाली और 1 लौंग और 1 चम्मच सौंफ, 1 लहसुन का जवा और छोटी चुटकी अजवाइन मिलाकर इतना पकाएं कि 1 कप रह जाए। फिर इसे छानकर पी लें। आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा।